खांसी से छुटकारा पाने के लिए कुछ आसान आयुर्वेदिक उपाय। नंबर 1 पर आता है शहद। शहद सूखी और कफ वाली खांसी दोनों के लिए ही लाभदायक होता है। शहद को आप रात को सोने से पहले 1 चम्मच ले सकते हैं। नंबर 2 पर आती है तुलसी। खांसी के इलाज में तुलसी को बहुत ही महत्वपूर्ण माना गया है। इसके अंदर प्रेजेंट एंटीबैक्टीरियल और एंटी एलर्जिक प्रॉपर्टीज खांसी को जल्दी से ठीक करने में मदद करती है। नंबर 3 पर आती है काली मिर्च। काली मिर्च मोस्ट कॉमनली गले की जलन से राहत देती है। अगर आप इसे शहद के साथ लेते हैं तो यह और भी लाभदायक हो जाती है।